guys, welcome back to my channel. I can say welcome to my another video. As you know guys, I'm not uploading a video of mine in daily basis, which is not good, and cause of, you know, I'm quite lazy. That's why I don't put video regularly, but it's okay. So guys, today I'm going to confess something that I got lots of comment on one of my video, which in that video I was sharing my experience of, you know, Ogiva collagen product, and there is vast of people who are coming and, you know, just keep writing on that, like, you are not right, you are a fake one, you don't know anything about this product. And some people are there. So guys, as I told you that there are so many chant person, those who are, I don't know about them. I'll put that person's name. Actually I hide all that comment because it spreaded hateness on my video. Because see guys, I'm not a that much big YouTuber or that much, you know, blogger that I earn thousands of money. Still I don't, you know, still my channel is not cross 1,000 subscriber, and people are coming, they are telling me so much of things they even don't know. In that particular video, I was just sharing my experience with you guys. Because after intake that product, after intake that collagen, Ogiva collagen, I got so many pimples on my face, which is like a shock to me. Because I don't have acne, pimples, prone skin from my teenage. So I don't have any, you know, even if I get my period, I don't have any single bump on my skin. Maybe sometime I get, but not all the time. That's the reason I react so much. And yes, it was very harmful product, I know. Because guys, remember one thing, if you are using something for 10 days, 7 to 10 days, then it will definitely show you the result, whatever that product may be, right? So there are so many people who are coming and telling me that you are not having any idea of collagen. See, I have idea of collagen. I know what is that protein, what is that protein and how it works on skin. But one more thing. I'm not against of Ogiva company, and they are very nice. After knowing my problem, they call me. One of the girl named Archer. She is in some marketing or something, and she connected me to health consultant who is telling me that, ma'am, you have to do this, you have to do that. If our product is not suitable for your skin or your body type, then we will suggest you something else. And they even send me a free product of that. Like, it was not a, you know, what I can say, jo nahi hota ki kya hota hai, hum blogger logo ko free mein milta hai product wagera, waisa nahi hai. They literally want to help me from that situation. They are very nice. I am not against a Ogiva company. I am against of that particular product which I intake, and after intake that, I got so many of pimple, and you know, I get so many of things on my face. Still I am dealing with it. So guys, those people are coming to my channel and they spread hate. Thank you so much for coming on my channel and giving your feedback, or I can say giving your valuable time on my video particular. So I don't have any problems with you guys, but the one thing, if someone is sharing their honest review on something, then please support them. Aisa nahi hai
कि बहुत सारे लोग होते हैं ना, दोज हु आर यू नो अर्निंग सो मच ऑफ मनी एंड दे आर जस्ट स्पीकिंग इन फ्रंट ऑफ यू फॉर द सेक ऑफ मनी दैट दे अर्न बाय द कंपनी और दैट ब्रांड. बट आई एम नॉट ए पर्सन हु इज यू नो अर्निंग फ्रॉम यूट्यूब और आई एम नॉट ए पेडेड वन. आई स्पेंड माई ओन मनी सो आई रिएक्ट ऑन दैट. और एक चीज़ है कि जो लोग आते हो गाइस बहुत अच्छा है, आया करो, देखा करो वीडियो. आई एम सो हैप्पी कॉज मेरे को कोई इतने सारे कमेंट लिख रहे हैं, इतने पैसेज लिख रहे हैं लोग, तो मेरे को बहुत अच्छा लगता है. कोई बात नहीं, आई एम वेरी हैप्पी. एंड वन मोर थिंग गाइस, कोई मेरे को एक कमेंट करा था दैट मेरे को वो उसको मैं हाइड कर दूँ और डिलीट कर दूँ, मेरे को याद नहीं है कि तुमने इतना सारा मेकअप लगाया है दैट्स वाई यू गॉट पिम्पल एंड ऑल दिस थिंग्स. सो लेट मी टेल यू गाइज, इफ यू आर यूजिंग अ गुड प्रोडक्ट, गुड मेकअप, देन यू डोंट यू नेवर गेट ए पिम्पल फ्रॉम दैट यू नो मेकअप एंड ऑल थिंग. सो दिस थिंग यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट मेकअप डजेंट मेक योर स्किन एक्नी एंड पिम्पल प्रोन, पिम्पल प्रोन. सो यू हैव टू रिमेंबर दिस थिंग. और कोई एक बोला था, मैं उसको बोली रिप्लाई दी कि सस्ता प्रोडक्ट यूज़ करना बंद करिए, अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करिए, क्योंकि अच्छा प्रोडक्ट यूज़ करेंगे तभी आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं करेगा. दैट्स माय पॉइंट. सो जो भी कोई है, आई एम वेरी हैप्पी, आई एम वेरी ग्लैड. जो लोग आते हैं कुछ कुछ बोल के जाते हैं, कोई बात नहीं है, मेरे को कोई दिक्कत भी नहीं है. थैंक्स फॉर. एंड वन मोर थिंग, मैं आपको कुछ दिखाने वाली थी गाइस. देखो मेरे मुंह में अभी कुछ नहीं है, मैंने मेकअप नहीं लगाया, कुछ नहीं लगाया, इट्स माय नेचुरल स्किन. मेरे को जो कोलेजन के लिए हुआ था ये सब मेरे दाग अभी तक नहीं गए हैं. हाल ही में मैंने पिंपल को कैसे कम करना है वो सीख लिया है. एक बहुत अच्छा सा मेरे को एक बोलते हैं ना रामबाण इलाज, और आई कैन से द वेरी इफेक्टिव इफेक्टिव प्रोडक्ट फॉर मी एंड वेरी सिंपल इट इज़ गाइज. वन ऑफ माई यू नो आई कैन से, मैं अभी क्यों बिना मेकअप और बिना फेकअप के बैठी हूँ, क्योंकि मेरे को आपको दिखाना था. मैंने ना आपको वो लिंक दे देना है जो वीडियो मैंने डाला हुआ था कोलेजिन का, आप उसको देख लीजिएगा कि वहाँ पे मेरे को कैसे पिंपल्स हुए हैं. अभी मैं उसको दिखा नहीं सकती हूँ बिकॉज मेरा जो कैमरा था, मतलब जो भी था मेरा, जो भी मैं जिससे शूट करती हूँ उसमें से सब फॉर्मेट वगैरह सब हो गए हैं, डाटा उड़ गए हैं. आई हैव नथिंग विद मी, तो मेरे पास कुछ भी मेरे पुराने वीडियोज़ के या फोटोज़ के कुछ भी नहीं है, तो मैं आपको दिखा नहीं सकती हूँ. वो आप वो पर्टिकुलर वीडियो जाके देख लीजिएगा, वहाँ पे आपको मेरे स्किन में एक्चुअली क्या हुआ था दिख जाएगा. और एक बात, मेरा स्किन अभी भी क्लियर नहीं हुआ है, स्टील आई हैव एक्नी विद मी, स्टील आई हैव स्पॉट विच लेफ्ट फ्रॉम दैट पिम्पल, सो स्टिल आई एम डीलिंग विद इट. तो उसके लिए मैंने एक बहुत अच्छा सा प्रोडक्ट ढूंढ लिया अपने के लिए, विच इज़ वेरी यू नो वेरी इफेक्टिव. जैसे कि मैं आपको बता रही थी दैट आई हैव समथिंग. सी आई डोंट रिकमेंड यू टू गो एंड कंसल्ट एनी डॉक्टर एंड ऑल, बिकॉज मेरे को डॉक्टर के उतना भरोसा है नहीं, बिकॉज मैं अपने एलर्जी वाला प्रॉब्लम के लिए इट वॉज इन 2014 और 13 एक्चुअली मैंने हेयर कट कर लिया, तो मेरे को बहुत बुरा लग रहा है, बट इट्स ओके. मैंने खुद ही पता नहीं मेरे को कौन सा कुत्ता काटा था, मैं पार्लर चली गई और हेयर कट करा ली. इतने मेरे हेयर थे विथ हाईलाइटेड हेयर थे मेरे, बट इट्स ओके, बट जाएंगे, बहुत दुख हो रहा है बट इट्स ओके, कुछ नहीं कर सकते. तो यस, जोक्स अपार्ट, इन 2014 आई वॉज हैविंग सो मेनी यू नो सो मेनी एलर्जी ऑन माई स्किन, मेनली ऑन माई फेस एरिया एंड इन माई हैंड ऑल्सो. आई यूज टू कंसल्ट अ डॉक्टर, इट आई कंसल्ट टू और थ्री ऑफ द बेस्ट डॉक्टर ऑफ उड़ीसा, लाइक आई विजिटेड टू किम्स एज वेल एज, सॉरी यस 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 इट वॉज किम्स, किम्स और एम्स, आई डिडंट रिमेंबर द एग्जैक्ट हॉस्पिटल नेम, बट इट वॉज किम्स और एम्स, किम्स आई थिंक. सो सी वॉज अ बेस्ट कॉस्मोटोलॉजिस्ट एट दैट टाइम, इट वॉज इन 2014. आई कंसल्ट टू हर
he recommend me some tablet and medicine. It wasn't work on my skin. As well as I went to my local doctor. He also like recommend me some medicine for 2 to 3 months, but again it wasn't work on my skin. So I was dealing with throughout my graduation days. I was dust allergic person. मेरे को कुछ भी allergy हो जाता थे. If I was eat some non-veg food, non-veg or something, any food can affect on my body. I don't know why, but now I get to know that why it was happened with me. तो ऐसा सब कुछ चला. डॉक्टर लोगों के पास मत जाना जब तक खुद से इलाज ना निकाल दो. अगर नहीं निकाल पा रहे हो, वर्स्ट से वर्स्ट कंडीशन हो रहा, तो गो फॉर द बेस्ट डॉक्टर. ठीक है, ऐसा नहीं है कि किसी भी डॉक्टर के पास चले गए. गो फॉर द बेस्ट डॉक्टर. दे विल चार्ज सो मच ऑफ मनी. लाइक आई स्पेंड, बाकी मेरा ठीक नहीं हुआ तो मैं कभी किसी को डॉक्टर को रिकमेंड नहीं करूंगी इन सब चीज़ों के लिए. ये आपके बॉडी के ऊपर डिपेंड करता है, आपके बॉडी सिस्टम के ऊपर डिपेंड करता है. मेरा बॉडी सिस्टम कुछ ख़राब नहीं था. मैं डेली एक्सरसाइज करती हूँ, डेली ठीक ठाक खाना खाती हूँ, सही है मेरा सब कुछ. बट मेरे को हो गया था, मेरे को नहीं पता कैसे होते. मेरे को लगता है मेरा हार्मोनल डिसबैलेंस हुआ था या कुछ ऐसा हुआ होगा, नहीं तो एडल्ट एक्ने हुआ होगा, जो कि किसी किसी बच्चों को, मतलब किसी किसी लोगों को जब टीन एज में नहीं होता पिंपल वगैरह, तो एडल्टहुड में होता है. तो मैं भी उसके लिए भी हुआ होगा, मेरे को नहीं पता रीज़न किस लिए हुआ था. तो मैं आपको बोल रही हूँ, अगर आपको मेरे जैसे बम्स होते हैं, आप वो प्रीवियस वाला वीडियो देख लेना मेरे को कैसे पिंपल हुए थे. अभी भी थोड़े बहुत दाग है, कैमरे में दिख रहे होंगे बहुत अच्छे से, क्योंकि मेरा कैमरा कुछ ज़्यादा ही अच्छे से क्लियर दिखा देता है कि पिंपल है या नहीं है. कॉज छोड़ो, मैं कुछ और से मैं अभी शूट कर रही हूँ और वो उसमें बहुत ज़्यादा क्लियर दिखा देता है कि फेस पे क्या है क्या नहीं. तो यस, आप डॉक्टर के पास मत जाना. फर्स्ट अपने आप से ट्राई करो. इधर उधर की चीज़ें ट्राई मत करो. गो फॉर आयुर्वेदिक ओनली. ऐसा नहीं कि 1000 मेडिसिन खा ली और कुछ नहीं हो रहा. तो मेरे जो प्यारे दुलारे कोई एक हैं, तो उन्होंने मेरे को सजेस्ट करा था, मेरा गोलू सजेस्ट करा था मेरे को कि बाबू सुनो, तुम डॉक्टर के पास मत जाइयो, ठीक है, गो फॉर दिस पर्टिकुलर मेडिसिन. तो मेडिसिन तो नहीं है, आयुर्वेदिक है ये. तो ये हमदर्द का साफ़ी है. मैंने इसको ऑलरेडी एक बॉटल पी लिया है. मेरी एक दोस्त भी है, उसका नाम मैं रिवील कर लूँ? हाँ कर लेती, क्या दिक्कत, आप लोग वैसे भी नहीं जानोगे. चीनू बोल के एक मेरी दोस्त है. आई सजेस्ट दिस प्रोडक्ट टू हर ऑल्सो, और उसको भी बहुत अच्छा बेनिफिट मिला है. उसको एक्सरसाइज हम लोग जब करते हैं ना, हम लोग का बहुत स्वेटिंग होता है, तो हम लोग अगर मुंह नहीं धोता है कुछ होता है तो उस टाइम में पिंपल निकलता है. तो उसको उसी वजह से निकल रहा था, और कुछ उसके और कुछ वजह नहीं था. और सी यूज टू टेक सप्लीमेंट, तो उसके वजह से भी हो रहा था. तो उसको भी बहुत अच्छा काम करा है. मैंने इसका ऑलरेडी एक बॉटल ख़त्म कर लिया, ये मेरा सेकेंड बॉटल है. एक बॉटल आपको मैक्सिमम 15 दिन चला जाएगा. 15 दिन के बाद मैं रिव्यू कर रही हूँ. गाइज, मेरे को जो लोग बोले थे ना कि 10 दिन में कुछ पता नहीं चलता है, गाइज आई एम टेलिंग यू दैट 10 दिन क्या, आपको 7 दिन में पता चलता है कि एक प्रोडक्ट आपके ऊपर काम कर रहा है या नहीं कर रहा है. ठीक है, मार्क माई वर्ड, 10 दिन में पता चल जाता है. दोज हु आर स्प्रेडिंग द थिंग्स दैट ओ माई गॉड आप कुछ नहीं पता, 7 दिन में कैसे, मतलब 10 दिन में कैसे पता चलता है, तो उन लोगों के लिए है 7 दिन के अंदर किसी भी चीज़ आपके बॉडी के ऊपर काम करता है. और मेरे जो प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर हैं, मेरे फैमिली हैं, जो भी यहाँ पे, मेरी इतनी बड़ी फैमिली तो है नहीं. अगर आप लोग मेरे को ऐसे प्यार करोगे, सपोर्ट करोगे, तो मेरी बहुत बड़ी फैमिली हो जाएगी. बट मैं किसी को फोर्स नहीं करती कि आओ मेरे को सब्सक्राइब करो और मेरे चैनल को ये करो. बट मैं मेरे वीडियो में बोल देती हूँ हर टाइम कि हाँ प्लीज़ यार सब्सक्राइब नहीं है, क्योंकि सब बोलते हैं तो मैं भी बोल देती हूँ. बट मैं किसी को पर्सनली ऐसा नहीं बोलती हूँ, या मैं ना मेरे फेसबुक इंस्टा ऐसे कहीं पर भी शेयर नहीं करती. अपने आप होता है जो होता है. तो
साफी वाला, ये हमदर्द कंपनी का साफी वाला है, ये देख सकते हो सिरप है ये भी इतना आ गया, अभी तक खत्म हो गया। तो मैंने इसको 15 दिन पिया था, तो इसको आपको कितने दिन तक के लिए, 12 महीने के अंदर आपको यूज़ करना है। इसमें बहुत सारे जड़ी बूटी दिए हुए हैं, आई एम नॉट गोइंग टू रीड ऑल ऑफ दिस क्योंकि इट विल टेक सो मच ऑफ टाइम, सो आई डोंट हैव दैट मच टाइम टू यू नो टेल सो मेनी ऑफ थिंग्स टू यू। तो आप इसको पहन लीजिएगा, ये ओनली 100 रुपये का है यार, 100 रुपीज का है ये, ठीक है, कुछ ज़्यादा महंगा भी नहीं है। मैंने थोड़ा भी मॉइस्चराइजर मतलब जेल एक लगा लिया, हनी जेल, क्योंकि मेरे मुंह बहुत फटने जैसा लग रहा था क्योंकि आई हैव ड्राई स्किन, तो मैं कंट्रोल नहीं कर पाई, थोड़ा सा लगा ली अभी। बाकी वो कुछ मेकअप नहीं है या कुछ भी नहीं है, तो मैं आपको दिखाने के लिए कुछ नहीं लगाई थी अपने फेस में स्टार्टिंग वीडियो से लेकर अब तक, तो मैंने थोड़ा जेल लगा लिया क्योंकि जल रहा था मेरा मुँह। तो ये 100 रुपीज का है, ठीक है। हाउ इट वर्क्स, द 28 एसेंशियल हर्ब एग्जैक्ट इंक्लूडिंग सना, रिवन, चीनी, नीम, क्या लिखा है, चिरता, तुलसी, कंबाइन टू क्लियर आउट ऑल द टॉक्सिन फ्रॉम ब्लड एंड एड ए नेचुरल ग्लो टू योर स्किन। तो गाइज ये आपके जितने भी टॉक्सिक है ना, मेरे पैर में गिर गया, ये निकल रहा है इससे, गंदा हो जाएगा मेरा बैग। तो जितने भी आपके बॉडी के टॉक्सिक हैं, इसको आपको फ्लश आउट करेगा, निकालेगा, आपके ब्लड को प्योरीफाई करेगा। और एक चीज़ है कि जिन लोगों का पीरियड डिले होता है और जिन लोगों को थोड़ा पीरियड वाला प्रॉब्लम है, PCOD या PCOS के लिए मैं नहीं बोल रही हूँ क्योंकि मेरे को नहीं पता ये उसके लिए काम करता है कि नहीं। बाकी जिन लोगों को थोड़ा नॉर्मल प्रॉब्लम होता है, महीने में नहीं होता, 1.5 महीने में होता है, या बहुत लेट हो जाता है, नहीं तो जल्दी आ जाता है, ये उन लोगों के लिए भी काम करेगा, बहुत अच्छी सी चीज़ है। तो इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा, लाइक बहुत सही सा चीज़ है यार। मेरे को मेरा गोलू सजेस्ट करना ना, आई विल लाइक जितना भी मैं उसको थैंक्स बोलूँ मैं से मतलब कम ही है, क्योंकि मेरे को लिटरली इसके बारे में नहीं पता था। मेरी मम्मी कभी एक मेरे को ओसोगरिस्ट बोल के एक चीज़ आता था, मेरे को वो खिलाई थी व्हेन आई वाज इन माय 9th स्टैंडर्ड, व्हेन आई यू नो फर्स्ट आई हैव माय मेरा जो फर्स्ट पीरियड हुआ था, आई वाज इन 9th, सो उस टाइम मेरे को मेरी मम्मी खिलाती थी, दैट वाज द नेम ऑफ ओसोगरिस्ट। तो मेरे को वो मम्मी खिलाई थी और कभी मैं ये साफ ही नहीं खाई हूँ। तो ये लिटरली क्या है, इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, आपको लिखा है सना कीप्स द स्टोमक क्लियर एंड हेल्प्स प्रिवेंट स्किन प्रॉब्लम, रिवान चीनी प्यूरीफाइड ब्लड, रिवान चीनी क्या है पता नहीं ये कौन सा चीज़ है, बाकी प्यूरीफाइज ब्लड, इम्प्रूव्स लीवर फंक्शन एंड प्रोमोट सेल रिपेयर, नीम प्यूरीफाइज ब्लड एंड क्योर्स ऑलमोस्ट एवरी स्किन डिजीज, चिरता प्यूरीफाइज ब्लड एंड कीप्स इट टॉक्सिन फ्री फॉर बेटर स्किन कंडीशनिंग, तुलसी इम्प्रूव ब्लड सर्कुलेशन एंड हेल्प्स इम्प्रूव साइन ऑन स्किन। इतने सारी चीज़ है और बहुत सारी यहाँ पे और भी बहुत सारे इंग्रेडिएंट हैं, आई डोंट वांट टू यू नो वेस्ट योर टाइम इवन माइन आल्सो। तो ये पर्टिकुलरली आपके स्किन को ना एक बहुत अच्छा ग्लो, तो मेरे को नहीं पता ग्लो के बारे में क्योंकि मेरा स्किन टोन कभी चेंज नहीं होता, मैं कभी गोरी नहीं होती हूँ, मेरा इतना का इतना ही रहता, इधर मैं टैन होती हूँ कभी कभी, तो आई कांट से कि आपको गोरा करेगा, बट आपके बॉडी में जितने टॉक्सिन है उसको फ्लश आउट करेगा, बॉडी से निकाल देगा, पिंपल आपके कम हो जाएंगे, फॉर श्योर कम हो जाएंगे। मैक्सिमम इट विल टेक 15 डेज, 10 to 15 डेज, आपको 10 दिन तक मैक्सिमम यूज़ करना है इसको, फटाक से, ये रॉकेट साइंस नहीं है, इट विल नॉट वर्क एज अ रॉकेट साइंस, यू हैव टू कीप पेशेंस एंड यू हैव टू कीप इन योर माइंड दैट यू हैव टू ईट वेल, ड्रिंक वेल, ड्रिंक द वाटर वेल। तो आपका ये होगा, मैंने तो पानी नहीं भी पिया होगा बहुत, मैं अभी फिलहाल ही में कहीं घूम मतलब हो गया होगा कुछ दिन, अभी बीच में 7-8 दिन 9-10 दिन पहले, फिर 10 डेज बिफोर आई थिंक इसको पी के तो 20 दिन हो गया ही होगा, 20-22 दिन हो गया होगा, 10 डेज बिफोर और 12 डेज बिफोर मैं मेरे दोस्ती आ गई थी, तो मैंने धूम धड़ाका खाया हुआ था, मतलब चिकन से लेके चावल से लेके चावल, तो मैं
थोड़ा कम खाना प्रेफर करती हूँ, बट मैं कभी कभी इतना खा लेती हूँ, आई डोंट नो व्हाई, मुझे बहुत पसंद है चावल। तो मैंने बहुत सारा चिकन, बहुत सारा इधर का उधर का, गुपचुप ये वो फास्ट फूड सब कुछ खाया, फिर भी मेरे को आए हैं पिंपल, थोड़े थोड़े आए हैं पिंपल्स, आए फिर दब गए। बट जब मैंने वो कोलेजन के बाद मेरा जो स्किन का हालत हुआ था ना गाइस, आई कांट टेल यू, ठीक है, बहुत बुरा हालत हुआ था। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी, बहुत मैंने भाषण मान लिया है तो मेरे को और आपको नहीं पकाना, सीरियसली बात बोलूँ, इसको आप जरूर ट्राई करिए। जो भी है, टीनेजर ट्राई कर सकते हैं, बड़े लोग ट्राई कर सकते हैं, कोई भी ट्राई कर सकता है, बहुत फायदेमंद है और आपको बहुत हेल्प करेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करो, शेयर कर लेगा, लाइक भी कर लेना, शेयर भी कर लेना, मैं भी थोड़ा खुश हो जाऊंगी। और मेरे प्यारे हेटर्स, आप लोग जो जो कमेंट करना है करिए, आई डोंट गिव अ फक टू यू, तो मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग खुश रहिए, जो भी मेरे हेटर्स हैं वो भी खुश रहिए, और जो भी मेरे को प्यार करते हैं वो भी खुश रहिए। और कीप बी सेफ, कॉज इट्स कोरोना टाइम, कीप सैनिटाइज, कीप क्लीन, ईट हेल्दी एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।